हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। मैं आपकी दोस्त नीतू वशिष्ठ और ये मेरी आद्या वशिष्ठ प्यारी सी डॉल। आज आप बहुत गर्मी हो रही थी तो हमने सोचा आज बहुत बहुत ही हॉट डे है और बहुत गर्म दिन था। देखा हमने बाहर आके, बच्चे स्कूल से आए और देखा कि वाह इतना सुंदर मौसम हो गया, कूल कूल मौसम। और क्या भैया ओले पड़े, वाह ओले हमारी विंडो से अंदर आए। थोड़ा थोड़ा घर भी गीला हो गया, थोड़ा थोड़ा हमारा सोफा भी गीला हो गया। कोई बात नहीं, आज का दिन बहुत अच्छा रहा, ठंडा एंड कूल कूल। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और शेयर करें कमेंट और कमेंट्स भी करें। और अगर आपको ऐसी और भी वीडियो चाहिए हो तो हमें कमेंट्स में ज़रूर बता देना। और अगर आपको आज की कहानी सुनने में मज़ा आया हो तो वापस से बोल रही हूँ, सब्सक्राइब और लाइक कर देना। बाय।